अस्सलाम वालेकुम। हमारे गोदाम का नाम अलनूर टाइल स्टोर। जी भाई, इसका रेट क्या है? इसका रेट भाईजान 1800। ये कौन सा माल है? ये सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, कौन सी टाइल है? ये भाईजान बीपीआर की टाइल है, 1000 रुपये मीटर मैट है। साइज क्या है इसका? 2x4 का साइज है। और कंपनी? की टाइल है, देख सकते हैं और आप। ये वाली ये सेम ही है। रेट क्या है 2x4 इसका? मैट 1000 रुपये मीटर। और इससे आगे ये वाली? ये शाइनिंग में है, पॉलिश 1150 रुपये मीटर है। ये कंपनी कौन सी है? ये सर ओरिएंट की कंपनी है। और इससे आगे इसका रेट क्या है अगली का? सर एक ही यानी कि क्वालिटी की लगी हुई है, ओरिएंट की टाइल है, ठीक है। ओरिएंट की यानी कि 1050 रुपये मीटर। और इसका रेट क्या है अगली का? ये सारी सर सेम लगी हुई है। जी भाई, इसका रेट क्या है? इसका रेट भाईजान 1800 रुपये मीटर है। कंपनी कौन सी है? गनी की है। और ट्रिपल ए की क्वालिटी है ये? जी जी, ट्रिपल ए की क्वालिटी है। इसके आगे जो ये ब्लैक रखी हुई है, ये भी सर गनी की है। रेट? रेट इसका 1850 रुपये मीटर। डार्क है, लाइट कलर है, सबका रेट एक ही है? जी जी। ये कौन सा साइज है भाई? ये भाई 2x2 का साइज है, ओरिएंट की टाइल है। ओरियल? जी जी। रेट क्या है इसका? रेट इसका सर 1450 है। 1450। चलो आगे आओ। ये कौन सी टाइल है? ये सर कमर्शियल है, ट्रिपल ए में। इसका रेट है 1650। 1650। जी जी। ये कंपनी कौन सी है? कंपनी सर ये भी ओरिएंट की है। सारा हमारे पास ओरिएंट का माल होता है। ओरिएंट। सबसे और अच्छी कंपनी है ये। इससे आगे ये इसका रेट क्या है? सर ये सेम मैंने रखा हुआ है सारा। रेट क्या है इसका? 1650 रुपये मीटर। 1650। और ये जो ब्लैक है? ब्लैक है 1750 रुपये मीटर। 1750। इसके साथ वाली? ये है सर जी 1250 रुपये मीटर। 1250 रुपये मीटर। चलो आगे आओ। ये वाली? ये सर ये भी मैट में है, इसका रेट भी 1450 है, लेकिन ये कमर्शियल में है। कमर्शियल में है। ठीक है। और इसके साथ ये ग्लेस? सर शाइनिंग में मैंने लगाया था पायलट, कमर्शियल में है। ये शाइनिंग में इसका रेट है 1650 रुपये मीटर। 1600। ये कौन सा माल है? ये सर ओरिएंट का मैट में है, 1000 रुपये मीटर में। ये पीछे से इसकी दिखाओ, कौन सा माल है? ये देख सकते हैं आप। ओरिएंट? जी जी। आपके पास सारा ओरिएंट ही होता है? जी जी, सारा ओरिएंट ही है हमारे पास। ये आगे चल दिखाते जाओ। इसका रेट क्या है? ये सर ओरिएंट क्या सर है यहाँ तक। रेट क्या है इसका? 1000 रुपये मीटर। और ये ग्लेस में है जो? ये सर 1200 रुपये मीटर लगा लो। 1200 रुपये मीटर। उससे आगे जो ये माल रखा हुआ है? ये भी मैट में, इसका रेट भी 1000 रुपये मीटर है। ये लगती कहाँ पर है? ये फर्श में लग जाती है। फर्श में? रात रोज में लग जाती है फर्श में। जी, बाहर लग जाती है दीवारों के साथ। ठीक हो गया। और ये वाली, इसका रेट क्या है? सर इसका रेट 1250। 1250 रुपये मीटर है। जी कोई सा ही कलर ले लो, जो सा मर्जी कलर लो, 1250 रुपये मीटर रेट है। जी भाईजान। ये मेरे पास बीपीआर में 2 पायलट इधर पड़े हुए हैं मैट में, इनका रेट भी है 1000 रुपये मीटर है। क्या रेट है इसका? 1000 रुपये मीटर। ये दिखाओ, और ये दिखाओ। दोनों मैट में है ये। ये ग्लेस का क्या हिसाब है? ये 1250। 1250। अच्छा आगे आओ। ये लगती कहाँ पर है भाई? ये भाईजान फर्शों में लग जाती है। फर्शों पर लगती है? जी जी। अब ये फिलहाल लोग इन्हें वाशरूमों में भी लगाते हैं, दीवारों पे, फर्शों में, जैसे किसी की चॉइस होती है। आपके पास बीपीआर होता है या कमर्शियल भी होता है? हमारे पास 2-3 क्वालिटियाँ होती हैं। बीपीआर भी होता है, कमर्शियल भी होता है, कमर्शियल ट्रिपल ए भी होता है, गनी का भी होता है। ठीक हो गया। गोदाम की लोकेशन क्या है? हमारे गोदाम की लोकेशन है भाईजान पुराना करना सेंटर पर, 3 नंबर गेट, शलका पंप, ठीक है। अलनूर टाइल गोदाम है स्टोर। और इधर हमारे पास बीपीआर, कमर्शियल, हर तरह की टाइल होती जी है। भाईजान, इसका रेट क्या है? इसका रेट भाईजान कमर्शियल है 1750 रुपये रेट है, ठीक है। ओरिएंट और की कंपनी है। कंपनी कौन सी है? ओरिएंट की कंपनी है भाईजान। ये और इसका रेट? ये सर सारी मेरे पास इस लाइन में कमर्शियल पड़ी है, ओरिएंट की टाइल है, इसका रेट सारी का ही 1750 है। 1750। जी भाईजान।
डार्क लाइट कलर का सबका एक ही रेट है? जी जी एक ही रेट है, सेम रेट है। मैंने कमर्शियल में सारा एक ही लगाया हुआ है एक साइड पे। जी भाई लोकेशन बताओ अपने गोदाम की। हमारा गोदाम है सेंट्रल पार्क हॉस्पिटल के 3 नंबर गेट के साथ, और शेल का पंप है उसकी दीवार के साथ दीवार है। यह शेल का पंप है। आप आपके गोदाम का नाम क्या है? अलनूर स्टोर टाइल। अलनूर टाइल स्टोर। अपना फ़ोन नंबर बताओ। 0323 180 78 22। दोबारा बताओ। 0323 180 78 22। जी अस्सलाम वालेकुम। हमारे गोदाम का नाम अलनूर टाइल स्टोर। फ़ोन नंबर 0323 180 78 22। दूसरा फ़ोन नंबर 0307 680 2001। All I need are some better days, 'cause all I want